हेलो दोस्तों गाइस, ये देखो कितना सारा गाड़ी है। ये देखो, इसको हम चलाएंगे। इधर से जा रहा है, ओ नीचे भी गाड़ी है, ओ इधर से गिरा देंगे इसको। गिर गया। ये देखो, घर भी है। ये देखो, इसे अब दूसरा वाला चलाएंगे। ये देखो जा रहा है। नहीं, दोबारा चलाएंगे। ये देखो जा रहा है। इसको भी गिरा देंगे। बूम, वो गिर गया। देखो, अब लेम्बोर्गिनी चलाएंगे। ये देखो जा रहा है, इसको भी हम गिरा देंगे इधर से। और ये देखो जा रहा है, इसको भी गिरा देंगे। ओ गिर गया। नो नो, नहीं गिरा, फिर से गिरा देंगे। फिर ये वाला गाड़ी चलाएंगे। ये देखो कितना अच्छा है। ये देखो जा रहा है। ओ वाह, ओ गिर गया। नहीं गिरा, फिर गिरा देंगे। ओ नहीं गिर रहा है, ओ घर के अंदर, घर के पास गिर गया। ये देखो, इसको हम क्या करेंगे, अभी लेके जाएंगे जेसीबी और एक ट्रक। इसको हम उठाएंगे गाड़ी को इधर से। इसको भी जेसीबी को इधर रख देते हैं और ट्रक को इधर से लेके आएंगे। ट्रक को बुलाते हैं, आजा आजा। इधर से इसको लगाएंगे इधर और जेसीबी उठाएगा। ट्रक में भरेंगे अभी और लेके जाएंगे कवाड़ी के अंदर। ये देखो उठ गया। ये देखो, ओ सब्सक्राइब करो दोस्तों, सब्सक्राइब करो। अब दूसरा गाड़ी को उठाएंगे। क्या लेम्बोर्गिनी उठाएंगे इसको। ओ देखो नहीं उठ रहा है, वो जगह नहीं है पकड़ने का। वो देखो जा रहा है, ओ गाड़ी भी हिल रहा है गाड़ी भी। अब दूसरा गाड़ी उठाएंगे। ये देखो, ये देखो देखो, नो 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 नो, नहीं उठ रहा है। इसको फिर से उठाएंगे अच्छी तरह से, ताकत लगा के। वो देखो उठ गया। फिर इसको हम लेके जाएंगे और फिर दूसरा गाड़ी इधर से लगाएंगे। ये नहीं लग रहा है, यहाँ लगा दिया। फिर इसको उठाते हैं, घर के पास गिर गया सारे गाड़ी। इसको फिर रख देंगे इधर। इसको लेके जाएंगे, तो जा रहा है, लेके जा रहा है इधर रखने के लिए। घर भी है कितना। सब्सक्राइब करो दोस्तों, फिर मिलेंगे। बाय बाय।